الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر الله أكبر، ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی يفقه قولي رب زدني علما اللهم فقهنا في الدين آمين. کیا حال ہیں آپ سب کے؟ امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گی. دعا ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ سب کی ساری کوششیں قبول کرے، آپ پر اپنی خاص رحمتوں اور برکتوں کا نزول فرمائے. اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کے لیے گرابر کے ذریعے قرآن کے احکامات کو سمجھنا، ہر ہر حکم پر عمل کرنا اور اسے دوسروں تک پہنچانا آسان فرما دے. آمین اللہم آمین. الحمدللہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی توفیق سے ثلاثی مزید فیہ کے جو 14 ابواب ہیں وہ ہم نے پڑھ لیے ہیں. انشاءاللہ اب ہم چند مزید جو افعال ہیں ان کے بارے میں جانیں گے. دیکھیں افعال آپ سب جانتے ہیں جمع ہے فعل کی. فعل وہ کلیبہ ہوتا ہے جو کسی کام کے ہونے یا کرنے کو ظاہر کرتا ہے، اور اس میں کوئی نہ کوئی زمانہ بھی پایا جاتا ہے. مثلا کتبہ اس نے لکھا، فعل ماضی ہے. یکتبو وہ لکھتا ہے یا لکھے گا، یہ فعل مضارے ہے جس میں حال یا مستقبل کے بارے میں بات کی جاتی ہے. فعل ماضی کے پہلے صیغے میں اگر تین حروف اصلی ہوں تو وہ ثلاثی مجرد کہلاتا ہے، اور اگر فعل ماضی کے پہلے صیغے میں تین حروف اصلی کے علاوہ کوئی زائد حرف بھی ہو تو وہ ثلاثی مزید فی ہی کہلاتا ہے. اس پر ہم تفصیلاً بات کر چکے ہیں، اور ثلاثی مزید فی ہی کی مثال ہے اخراجا، نکالا. ہمارا آج کا ٹاپک ہے چند مزید افعال جن میں افعال مقاربہ، افعال رجاء، افعال شروع، افعال مدح، افعال ذم اور افعال تعجب شامل ہیں. آئیے ان کو ایک ایک کر کے سمجھتے ہیں. یہ سب افعال یعنی افعال مقاربہ، افعال رجاء، افعال شروع، افعال مدح، افعال ذم اور افعال تعجب جو ہیں یہ افعال عاملہ بھی کہلاتے ہیں، جو کہ آپ پڑھ چکے ہیں. عاملہ وہ ہوتے ہیں افعال جن کی وجہ سے ان کے بعد آنے والے جو کلمات ہوتے ہیں ان میں اعرابی تبدیلی آتی ہے. آئیے شروع کرتے ہیں. نمبر ایک ہے افعال مقاربہ. افعال مقاربہ بے لفظ مقاربہ قرب سے ہے، جو کہ قریب کے معنی دیتا ہے نا. لہٰذا ان افعال میں اسم کے لیے خبر کا حصول قریب ہوتا ہے، یعنی افعال مقاربہ خبر کو اسم کے قریب کرتے ہیں. ان افعال کا ایک اسم ہوتا ہے جسے مبتدا بھی کہا جاتا ہے. مبتدا آپ کو معلوم ہے نا، جس سے جملے کا آغاز کیا جاتا ہے، جو شروع میں آتا ہے، وہ ان افعال کا اسم بھی ہوتا ہے. یہ چیز یاد رکھیے گا. اور
اسم کے ساتھ ساتھ ان افعال کی ایک خبر بھی ہوتی ہے، اس پر بھی آپ پہلے پڑھ چکے ہیں تفصیلاً، لیکن ان کی خبر ہمیشہ فعل مضارع ہوتی ہے، ان کی خبر ہمیشہ فعل مضارع ہوتی ہے، اور افعال مقاربہ افعال ناقصہ کی طرح مبتدا اور خبر پر داخل ہو کر مبتدا کو رفع اور خبر کو نصب کرتے ہیں، یعنی جو بالکل شروع میں آتا ہے مبتدا اس کو پیش دیتے ہیں اور جو خبر ہوتی ہے اسے یہ زبر دیتے ہیں، نصب کرتے ہیں۔ افعال مقاربہ تین ہوتے ہیں، نمبر ایک قعدہ، نمبر دو قرابہ، اور نمبر تین اوشکا۔ جیسا کہ ابھی ہماری بات ہوئی کہ یہ جو تین افعال مقاربہ ہیں جب یہ کسی جملے میں آتے ہیں تو ان جملوں کا ایک اسم ہوتا ہے جسے مبتدا بھی کہا جاتا ہے جو شروع میں آتا ہے، اس پر ابھی تھوڑی سی اور بھی بات کر لیں گے، اور ایک ان افعال کی خبر بھی ہوتی ہے۔ اور خبر کی کیا پہچان ہے؟ جی بالکل، خبر جو ہے وہ ہمیشہ فعل مضارع ہوتی ہے، یعنی جب بھی کسی جملے میں قعدہ کا استعمال ہوا ہو یا قرابہ کا استعمال ہوا ہو یا اوشکا کا استعمال ہوا ہو تو وہاں آپ کو ایک اسم بھی نظر آئے گا اور ایک خبر بھی نظر آئے گی۔ ٹھیک ہے، اسم جو ہے اس کو آپ مبتدا بھی کہہ سکتے ہیں، اور اس کی یہی پہچان ہے کہ یہ شروع میں ہوتا ہے، کبھی نہیں بھی ہوتا، اس پر ابھی بات کریں گے، اور ایک خبر بھی ہوتی ہے۔ اور سب سے بڑی پہچان کیا ہے؟ وہ یہی ہے کہ جب قعدہ، قرابہ یا اوشکا ان میں سے کوئی ایک جو فعل ہے وہ کسی جملے میں آتا ہے تو وہ پھر اس مبتدا اور خبر پر عمل بھی کرتا ہے، یعنی جب وہ آتا ہے تو مبتدا کو رفع کرتا ہے اور خبر کو منصوب کرتا ہے، یعنی جو مبتدا ہوتا ہے، جو اسم ہوتا ہے وہ پیش کے ساتھ ہوتا ہے اور جو خبر ہوتی ہے وہ نصب ہوتی ہے، لیکن وہ ہمیشہ آپ کو نصب نہیں نظر آئے گی، ہمیشہ یہ نہیں ہوگا کہ اس پر زبر ہوگا، ہوگی نصب، ہم کہیں گے اس کو منصوب، لیکن اس پر بھی انشاءاللہ بھی آگے جا کر بات کرتے ہیں۔ تو اس وقت آپ یہ یاد کر لیجئے کہ افعال مقاربہ تین ہوتے ہیں، نمبر ایک قعدہ، نمبر دو قرابہ، اور نمبر تین اوشکا۔ کچھ چیزیں نوٹ کر لیجئے کہ جو افعال مقاربہ ہیں یہ غیر متصرفہ ہوتے ہیں، یعنی ان کی نہ تو صرف صغیرے ہوتی ہیں اور نہ ہی گردانے ہوتی ہیں۔ اور یہ بھی نوٹ کر لیجئے کہ مبتدا ابتدا سے ہے جس کے معنی شروع کے ہوتے ہیں، لہٰذا جملے کا آغاز جو ہے وہ مبتدا سے ہوتا ہے جبکہ خبر بعد میں آتی ہے، لیکن بعض اوقات مبتدا خبر کے بعد بھی آ سکتا ہے۔ آئیے مثال سے سمجھتے ہیں، اندی کتابن، یہاں کتابن مبتدا ہے اور اندی خبر ہے، جبکہ کتابن مبتدا ہے لیکن بعد میں آ رہا ہے اور اندی خبر ہے وہ پہلے ہے۔ اسی طرح مبتدا عموماً معرفہ ہوتا ہے، یعنی ال سے شروع ہو رہا ہوتا ہے، لیکن بعض اوقات مبتدا نکرہ بھی ہو سکتا ہے اور خبر کے بعد بھی آ سکتا ہے، جیسا کہ آپ نے ابھی دیکھا اندی کتابن، یہاں خبر کے بعد ہے مبتدا۔ اور مثال دیکھتے ہیں، ایک فداری رجلن، فداری رجلن، یہاں اداری جو ہے یہ مجرور ہے اس لیے یہ مبتدا نہیں ہے بلکہ خبر ہے۔ اسی طرح خبر اکثر نکرہ ہوتی ہے لیکن کبھی کبھار خبر معرفہ بھی ہو جاتی ہے، جیسا کہ ادار، یہ خبر ہے نا لیکن یہ معرفہ ہے، اور جو مبتدا ہے رجلن وہ معرفہ نہیں ہے، وہ نکرہ ہے۔
एक चीज़ ये भी नोट कर लीजिए कि अगर एक जुमले में दो इसम इकट्ठे हो जाएं, दो इसम जमा हो जाएं, जिनमें से एक मारफा हो और दूसरा नकीरा हो, तो मारफा मुब्तदा होता है और जो इसम नकीरा होता है वो खबर होती है। आइए इसको भी चंद मिसालों से समझ लेते हैं ताकि बहुत अच्छी तरह से वाज़े हो जाए मुब्तदा और खबर को समझना। ये सब आप पढ़ चुके हैं, बस दोहराई कर रहे हैं ताकि सब चीज़ें रिमाइंड हो जाए। पहली मिसाल है अलबैतु कबीरुन, अलबैतु कबीरुन। यहाँ अलबैतु मुब्तदा है, पहले आ रहा है, और कबीरुन खबर है, बाद में आ रही है। मुब्तदा मारफा है, अलबैतु मुब्तदा है ना, लेकिन ये मारफा है, और खबर नकीरा कबीरुन ये बाद में है। देखें घर कैसा है, ये कहाँ से पता चलता है? वो पता चलता है कबीरुन से कि घर बड़ा है। तो कबीरुन क्या है? खबर है जो कि बाद में है। लिहाजा आपने यहाँ पे देखा होगा कि जो इससे मारफा है वो मुब्तदा है, अलबैतु मारफा है ना, और कबीरुन नकीरा है और ये खबर है। यही हमारी बात हुई थी ना कि अगर एक जुमले में एक मारफा हो और एक नकीरा हो तो ज़्यादातर यही होता है कि मुब्तदा जो है वो इससे मारफा होता है और दूसरा नकीरा। हमारी दूसरी मिसाल है अल्लाह वाहिदुन, अल्लाह एक है। यहाँ अल्लाह मुब्तदा है और ये मारफा है, और वाहिदुन ये खबर है और नकीरा है। अल्लाह एक है, एक खबर है ना, वाहिदुन, वाहिदुन से पता चलता है ना कि अल्लाह एक है। तीसरी मिसाल है अरजुलु दाईफुन, इसका मतलब ये है कि आदमी कमज़ोर है। यहाँ भी अरजुलु जो है वो इससे मारफा है और वो मुब्तदा है, दाईफुन खबर है, इसम नकीरा है, और आदमी कैसा है खबर से पता चलता है, यानी दाईफुन से कि वो कमज़ोर है। हमारी चौथी मिसाल है अलवलदु जबीलुन, अलवलदु जमीलुन, लड़का खूबसूरत है। यहाँ देखें अलवलदु इसम मारफा है और ये मुब्तदा है, जबकि जमीलुन ये नकीरा है और खबर है, और बाद में ये आ रही है खबर। यहाँ भी अलवलदू से पता चलता है कि लड़का है ये एक, लेकिन कैसा है, खबर क्या है? जमीलुन, यानी जमीलुन खबर है, इससे पता चलता है कि लड़का खूबसूरत है। अभी हमारी बात हुई थी कि अफाले मुकारबा जो हैं इनकी सर्व सगीर नहीं होती, लिहाजा गर्दाने नहीं होती। आज हम देखेंगे कि ये किन किन शक्लों में आ सकते हैं। आइए अब तीनों अफाले मुकारबा यानी कादा, कराबा और औशका जो है इनको मिसालों से समझते हैं, और ये जानते हैं कि ये मुब्तदा को रफा और ख़बर को नसब करते हैं। और ये चीज़ याद रखिए, मुब्तदा जो है वो यही जो फाले मुकारबा हैं इनका इसम होता है। ठीक है, चलें जी देखते हैं। सबसे पहली मिसाल है यकादुल बर्कु यख्तफु अबसारहुम, तर्जुमा है करीब है कि चबक इनकी निगाहों को उचक ले। देखिए कादा के मानी होते हैं करीब होने के ना, यहाँ यकादु फेले मुजारे है कादा का, और यकादु ने मुब्तदा यानी
अलबरकू को रफा दिया है, ठीक है। यकादू की वजह से क्या है, यकादुल बरकू मरफू है ना अलबरकू। जबकि यख्ताफू जो कि खबर है और हमेशा फेले मुजारे होती है, इसे मंसूब किया है। आप कहेंगे कि यख्ताफू तो मंसूब है ही नहीं, इस पर अभी बात करते हैं। पहले ये समझ लीजिए कि यकादुल बरकू यख्ताफू अबसारहुम जो है, ये जुमला इस्मिया है, मुब्तदा और ख़बर से मिलकर बना है, यानी जुमले का आगाज़ इसम से हो रहा है अलबरकू से, जो कि मुब्तदा है, और ख़बर जो है वो फेल और इसम दोनों तरह की आ सकती है जुमला इस्मिया में, लेकिन फेले मुकारबा में, यानी जब फ़ाले मुकारबा में से कोई फेल आ रहा हो, तो ख़बर हमेशा फेले मुजारे ही होगी और हालते नसब में होगी। अच्छा, यहाँ पे जो देखे अबसारा हूँ मैं, इसको भी समझ लेते हैं। अबसारा में ये जो अबसार है, ये तो मुजाफ है ना, और हम मुजाफ ले और ज़मीर है जी। यकादुल बरकु यख्ताफु अबसारहुम, करीब है कि बिजली उचक ले उनकी निगाहों को। यहाँ अलबरकु मुब्तदा है, मरफू है, नज़र भी आ रहा है आपको, ठीक है, जम्मा के साथ है, लेकिन खबर यख्ताफु बज़ाहिर आपको लग रहा है कि मंसूब नहीं है, क्योंकि मंसूब आपको तभी लगती है जब ये होती यख्ताफा। यख्ताफा तो नहीं है ना, लेकिन यख्ताफू हालते नसबी ही में है। वो कैसे, वो इस तरह से कि यख्ताफू एक लफ्ज़ नहीं है, फेल होने की वजह से इस फेल का फाइल भी छुपा हुआ है, यानी मुफरद नहीं है ना, मुरक्कब है। और मुरक्कब में ज़रूरी नहीं होता कि जो दो अल्फाज होते हैं दोनों के एराब जाहिर हों, बल्कि एक लफ्ज़ छुपा हुआ होता है ना, जैसे इदरिब तुम मारो, ये दाराबा से है ना, तो दाराबा में क्या होता है, हुआ की ज़मीर छुपी हुई होती है, इसी तरह इदरिब में तुम मारो, तुम की ज़मीर छुपी हुई है ना, यानी जुमले पर लफ्ज़ी एराब नहीं होते, बल्कि जो ज़ाहरी एराब होते हैं वही लगेंगे, लेकिन हुक्मी और जहनी तौर पर हम उसे मंसूब ही कहेंगे। यानी जब भी अफ़ाले मुक़ारबा में से कोई फ़ेल आएगा, तो वहाँ जो भी फ़ेले मुज़ारे होगा बज़ाहिर आपको वो मंसूब नहीं लगेगा, लेकिन वो मरकब होने की वजह से आप उसको हुक्मी और जहनी तौर पर मंसूब ही कहेंगे। आइए इसको एक और मिसाल से भी समझते हैं। मिसाल है, कौला तल्लाही इन कित्ता लतुरदीनी। मैंने तुरदीन कहना था, लातुरदीन, लेकिन नी इसलिए कहा है ताकि इसकी वजाहत कर सकूं। तर्जुमा है, कौला तल्लाही इन कित्ता लतुरदीन, उस वक्त वो कहेगा कि अल्लाह की कसम तू तो मुझे हलाक ही करने वाला था, यानी तू तो मुझे हलाक ही करना चाहता था। यहाँ अल्लाह ही जो है वो मुब्तदा है और मजरूर है, ठीक है, कसम खाई जा रही है ना, ता की वजह से ये मजरूर है, और मजरूर होने की वजह से बज़ाहिर ये मरफू नहीं है, यानी तल्लाहू तो नहीं है ना, तल्लाह ही है ना, लेकिन इसे हम मरफू ही समझेंगे। देखिए, कादा का मोनस होता है कित्ता, लिहाजा कौला तल्ला ही इन कित्ता लतुर दीन, यहाँ कित्ता जो है ये अफाले मुकारबा में से है, ठीक है। इसी तरह लातुर दीनी जो है ये भी यहाँ पर मंसूब है, लेकिन बज़ाहिर ला की वजह से ये भी मजरूर है, लातुर दीनी नून जो है वो मकसूर है ना। लिहाजा कादा का मुज़ारे अगर होगा तो यकादू होगा, अगर नफ़ी होगा तो लम या कद होगा, या मा कादा होगा, या मा कादू होगा जमा की सूरत में, और इसी तरह से ला यकादू भी
आ सकता है। एक और मिसाल ले लेते हैं, अब हम कराबा की मिसाल लेंगे। कराबा शताउ याती, यहाँ कराबा जो है वो फेले बकारबा है, और कराबा शताउ अशताउ इसम है, और याती ये फेले मुज़ारे है और ख़बर है, और ये भी मंसूब है, बज़ाहिर मंसूब नज़र नहीं आ रही क्योंकि इसमें भी हुआ की ज़मीर छुपी हुई है, यानी मुफ़रद नहीं है, ये मुरक्कब है। करब शताउ या ती, इसका तर्जुमा है करीब है कि सर्दियाँ आ जाएं, यानी सर्दियों का आना करीब है। अशताउ मुब्तदा है और मरफू है, जबकि या ती खबर है और मंसूब है। आइए अब अवशका की मिसाल देख लेते हैं। अवशका जैदुन अन यखरुजा, अवशका जैदुन अन यखरुजा, यहाँ इसकी तरकीब इस तरह से है कि अवशका फ़ाले मुकारबा में से है, जैदुन इसम है और अवशका का मुब्तदा है, जबकि अन मस्त्रिया है जो कि अपने बाद आने वाले को मंसूब करता है बज़ाहिर, ठीक है, मंसूब नज़र भी आ रहा है आपको। अवशका जैदुन अन यखरुजा, ठीक है, तर्जुमा है जैद का निकलना करीब है। यहाँ जैदुन अभी बात हुई, मुब्तदा है, मरफू है, जैदुन नज़र आ रहा है, और यहाँ पे असल में यखरुजू था, यखरुजू था, जो कि देखने में तो मंसूब नहीं था लेकिन हुक्मी और जहनी तौर पर मंसूब ही था। फिर आप कहेंगे ये यखरू यहाँ पे यखरुजा कैसे आ गया, देखें ये अन की वजह से आया है, अभी बात हुई, अन जो है वो तब्दील करता है राब को अपने बाद आने वाले जो भी कलिमात होते हैं, लिहाजा अन की वजह से ये यखरुजू से यखरुजा बन गया, ठीक है। अगर अन ना होता तो ये जुमला इस तरह से आना था, अवशका जैदुन यखरुजू, अवशका जैदुन यखरुजू, जब अन आया तो ये बन गया अवशका जैदुन अई यखरुजा। देखिए अन मस्तर है ना, तो तर्जुमा भी मस्तर वाला हो जाता है। मिसाल से समझ लेते हैं, अगर जुमला हो कादा जैदुन यक्तुबु, कादा जैदुन यक्तुबु, मानी होंगे करीब है कि जैद लिखे। अब अगर हम कहें कादा जैदुन अई यक्तुबा, ठीक है, अन की वजह से यक्तुबा हो गया यक्तुबु से, अब तर्जमा मुख्तलिफ होगा। पहले था करीब है कि जैद लिखे, अब तर्जमा हो जाएगा जैद का लिखना करीब है। देखिए अन मस्तरिया है ना, अब तर्जमा भी मस्तर वाला होगा, लिखना लिखना मस्तर है, ठीक है। कादा और अवशका में अन लगाने का इख्तियार है, यानी मर्जी है लगाएं या ना लगाएं। करबा के फेले बुजारे से पहले अन बिल्कुल नहीं लगा सकते। इसी तरह आसा को हम अलग पढ़ेंगे, ऐसे ही मैंने जिक्र कर दिया, वो भी अफाले मुकारबा ही में से है, और आसा के फेले बुजारे से पहले अन आता है और कभी नहीं भी आता। एक और चीज़ समझ लीजिए, हमने मुजक्कर के लिए कहा था कादा जैदुन अन यक्तुबा, मोनस के लिए मुजारे भी मोनस का होगा, मसलन अगर हम जैदुन की जगह मोनस ले लें, आयशा ले लें, तो हो जाएगा कादा आयशा तू अन तक्तुबा, कादा आयशा तू अन तक्तुबा, आयशा का लिखना करीब है। अगर मुब्तदा तस्निया हो तो खबर भी तस्निया होती है, यानी जो भी फेले मुजारे होगा वो तस्निया होगा, अगर मुब्तदा जमा हो तो खबर भी जमा होगी, इसी तरह अगर फाले मुकारबा जमा हो तो फेले मुजारे जो है, ठीक है, यानी खबर जो है वो भी जमा होगी। इसको भी मिसाल से देख लें हैं देख लेते हैं, वबा कादू यफालूना, ठीक है, वक्फ करेंगे तो ये किस तरह पढ़ेंगे, वबा कादू यफालून, यहाँ आप देखें फेले मुकारबा कादू जमा है तो खबर भी यफालून जमा की आ गई।
उम्मीद है समझ आ गई होगी, नहीं तो इसकी वीडियो अपलोड हो जाएगी, दोबारा से आप इसको दो तीन दफ़ा सुनिएगा, इंशाल्लाह हर चीज़ बिल्कुल आपको वाज़े हो जाएगी। हमारा आज का टॉपिक है चंद मज़ीद अफ़ाल, और हमने शुरू में ही कहा था कि आज हम अफ़ाल मुक़ारबा, अफ़ाल रजा, अफ़ाल शुरू, अफ़ाल मदह, अफ़ाल ज़म और अफ़ाल ताज्जुब पर बात करेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह अफ़ाल मुक़ारबा हमारा मुकम्मल हो गया है, अब हम अफ़ाल रजा को जानते हैं। इसको वर्ब्स ऑफ होप्स भी कहा जाता है। रजा जिसका मतलब है उम्मीद, ये अफ़ाल उम्मीद के इजहार के लिए इस्तेमाल होते हैं। अफ़ाल मुक़ारबा की तरह ये भी मुब्तदा को यानी इसम को रफ़ा करते हैं और ख़बर को नसब करते हैं। यही वजह है कि बाज़ औक़ात ये आपको अफ़ाल मुक़ारबा के अंदर ही नज़र आएंगे, उनके साथ ही इनका भी ज़िक्र होगा। जी, अफ़ाल रजा है आशा, ख़बर के वाक़े होने की ये उम्मीद दिलाता है, आशा। ठीक है, इसको भी मिसाल से समझ लेते हैं। मिसाल है आशा रब्बुकुम अय्यर हमकुम, तर्जुमा है उम्मीद है कि तुम्हारा रब तुम पर रहम फरमाएगा। यहाँ रब्बू मुजाफ है और मरफू भी है रब्बू, ठीक है। कुम, रब्बू कुम का जो कुम है ये मुजाफ इलैह है और ज़मीर है, और दोनों मिलकर रब्बू कुम बन गया ना, ठीक है। आशा का ये इसम है रब्बू कुम। उसके बाद है अन जो कि मस्तरिया है, और अफाले रजाबे फेले मुजारे से पहले आता है और कभी नहीं भी आता। एक और चीज़ नोट कर लीजिए, अफाले मुकारबा, अफाले रजा और अफाले शुरू को देखा जाए तो इन तीनों की खबर जुमला फेलिया होती है, लिहाजा इनकी खबर पर एराब बज़ाहिर तो मंसूब के नहीं होते, लेकिन इनकी खबर को हम हुक्मी तौर पर मंसूब ही कहेंगे। आसा रब्बुकुम अय्यर हमकुम में आसा फेल रजा है, रब्बुकुम और अन पर अभी बात हो गई है, यर हमकुम को देख लेते हैं। यहाँ यर हमा ये फेले बोजारे है और मंसूब है, यर हमा मीम पर नसब है ना। अच्छा, और यरहमा में ना हुवा की ज़मीर छुपी हुई है और वो इसका फेल है। कुम ज़मीर मफूले भी है यानी दूसरी ज़मीर है ना ये, और ज़मीर भी मसूबी है, लिहाजा यरहमा फेले बुज़ारे है अपने हुवा फ़ाइल और कुम ज़मीर मफूल भी से मिलकर जुबला फेलिया बनेगा, यानी आसा फेले रजा है, ये अपने इसम और अपनी खबर से मिलकर जुमला फेलिया बन गया। आसा क्योंकि फेल है लिहाजा जुमला भी फेलिया बनेगा ना। आसा अपने इसम की खबर को उम्मीद के साथ खास कर देता है, यानी आसा की वजह से जो भी खबर है इसम की वो क्या हो जाती है, उसमें उम्मीद के मानी पाए जाते हैं। अफ़ाले रिजा के बाद नंबर तीन है अफ़ाले शुरू, वर्ब्स ऑफ इनिशिएटिव। ये वो अफ़ाल होते हैं जो काम के शुरू होने को ज़ाहिर करते हैं, नाम भी इसका अफ़ाले शुरू है। अफ़ाले शुरू मुब्तदा को इसम को मरफू करते हैं और ख़बर को मकसूर करते हैं। अफ़ाले शुरू नौ होते हैं, आइए पहले इनको देख लेते हैं। नंबर एक तौफीका, नंबर दो अनशा, नंबर तीन अकबला, नंबर चार शरा, नंबर पाँच जाला, नंबर छः अलका, नंबर सात कामा, नंबर आठ हब्बा, नंबर नौ अखादा। ये सब अफ़ाले शुरू कहलाते हैं। आइए कुछ मिसालें भी देख लेते हैं। नंबर एक मिसाल है तफ़ीक़ा की, व तफ़ीक़ा यकसीफ़ानी अलैहिमा मिम वराक़िल जन्ना। यहाँ देखें तफ़ीक़ा जो है वो तो फ़ेले शुरू है,
और यक्सिफानी, यहाँ फेल फाइल दोनों मिले और फेल फाइल से मिलकर जुमला फेलिया बन गया। और ये तफीका की खबर है और मकसूर है। तफीका फेल अपने इसम और खबर से मिलकर जुमला फेलिया बनाएगा। दूसरी मिसाल है कुल हुवल्लज़ी अनशा लकुम, यहाँ हुआ ज़मीर है, अल्लज़ी इसम है और अनशा जो है वो फेले शुरू है। तीसरी मिसाल है अकबला, इसकी मिसाल है व अकबल बादुहुम अला बादी यतसाअलून, यहाँ यतसाअलून में फेल फाइल से मिलकर जुमला फेलिया बनाएगा और ये खबर है और मकसूर है। अफाले शुरू के बाद नंबर चार हैं अफाले मदह, यानी वर्ब्स ऑफ प्रेस। मदह के मानी है तारीफ़ करना, वो अफाल जो किसी की तारीफ़ करने के लिए इस्तेमाल होते हैं अफाले मदह कहलाते हैं। अफाले मदह दो हैं, नंबर एक नियामा और नंबर दो हब्बदा। मिसालों से समझते हैं। नंबर एक मिसाल है नियमल मौला व नियमन नसीर, कितना अच्छा है मौला और कितना अच्छा है मददगार। यहाँ नियमा फेले मदहा है, नियमा के अंदर हुआ की ज़मीर छुपी हुई है और वही इसका फाइल है, लिहाजा फेल और फाइल मिलकर जुमला फेलिया खबरिया बनाएंगे। और देखें यहाँ अलमौला की तारीफ़ की जा रही है ना, तो अलमौला जो है वो मखसूस बिल मदहा है। दूसरी मिसाल है हब्बदा ज़ैदुन, हब्बदा में हब्बा फेल है और ज़ा इसम इशारा है और फेल का फाइल है, फेल और फाइल मिलकर जुमला फेलिया बनाएंगे। यहाँ ज़ैदुन मखसूस बिल मदहा है क्योंकि उसकी तारीफ़ की जा रही है। नंबर पाँच है अफाले ज़म, वर्ब्स ऑफ ब्लेम। अफाले ज़म वो अल्फाज होते हैं जो किसी की बुराई और मुज़बत बयान करने के लिए इस्तेमाल होते हैं। आपने ये भी सुना होगा अफाले मदहा व ज़म, इसके मानी है वो अफाल जिनमें तारीफ या बुराई करने के मानी पाए जाते हैं। हमने मदह को अभी पहले पढ़ लिया है, लिहाजा अब हम सिर्फ ज़म पर बात करेंगे। अरबी ज़ुबान में ज़म यानी बुराई बयान करने के लिए दो अल्फाज इस्तेमाल होते हैं, नंबर एक बिसा और नंबर दो साआ। बिसा के मानी है कितना बुरा है, आइए मिसाल से समझते हैं। बिसर रजुलु अमरुन, बिसर रजुलु अमरुन, कितना बुरा है आदमी अम्र। यहाँ बिसा फेल ज़म है और रजुलु फेल का फाइल है, फेल अपने फाइल से मिलकर जुमला फेलिया खबरिया बनाएंगे। और यहाँ अम्र जो है वो मखसूस बिज़म है, यानी इसे बुराई के लिए मखसूस किया गया है। दूसरी मिसाल है सा रजुलु ज़ैदुन, सा रजुलु ज़ैदुन, बहुत बुरा है आदमी ज़ैद। यहाँ सा फेल ज़म है, अर्रजुलु फेल का फ़ाइल है, फेल अपने फ़ाइल के साथ मिलकर जुमला फेलिया खबरिया बनाएंगे। यहाँ ज़ैदुन मखसूस भी ज़म है। एक और मिसाल है इन्नहा साअत मुस्तकरम व मुकामा, यहाँ साअत फेल ज़म है जो कि सा का मोनस है और मुस्तकरन जो है वो फेल का फाइल है, फेल अपने फाइल के साथ मिलकर जुमला फ़ैलिया खबरिया बनाएंगे। अफाले ज़म के बाद नंबर छः है अफाले ताजुब। देखिए ताजुब जो है ना ये हैरानगी के लिए इस्तेमाल होता है। अफाले ताजुब के मानी है वो अफाल जो हैरत और ताजुब के इजहार के लिए, हैरानगी के इजहार के लिए इस्तेमाल होते हैं। अफाले ताजुब अमूमन
मा अफाला के वज़न पर आते हैं, मा अफाला के वज़न पर आते हैं। मा अफाला के मानी है कितना अच्छा किया। आइए इसे मिसाल से समझते हैं। मिसाल है मा अहसना ज़ैदन, मा अहसना ज़ैदन मानी है कितना अच्छा है जैद। यहाँ अहसना अफाला के वज़न पर है और यहाँ जो माँ है ना, माँ अहसाना ज़ैदन वाला माँ, ये बामानी अयु शैइन के आया है। लिहाजा माँ की जगह जब हम अयु शैइन लगाएंगे तो ये बन जाएगा माँ अहसाना ज़ैदन से अयु शैइन अहसाना ज़ैदन। क्या मालूम हुआ हमें कि माँ इसम मसूला नहीं है बल्कि ये बामानी अयु शैइन आया है और ये मुब्तदा है, जबकि अहसना खबर है और इसमें हुआ की ज़मीर छुपी हुई है, लिहाजा ये फ़ाइल भी है और ज़ैदन जो है ना वो मफ़ूल भी ही है। माँ मुब्तदा है, अहसना फ़ेल है, इसकी ज़मीर हुआ इसका फ़ाइल है, ज़ैदन मफ़ूल भी है, फ़ेल अपने फ़ाइल और मफ़ूल भी से मिलकर जुमला फ़ेलिया खबरिया बनाएगा। दूसरी मिसाल ले लेते हैं। माँ असबरा, माँ असबरा मानी है कितना सब्र किया हुआ है। एक और मिसाल है फ़मा असबरा हुम अलन्नार, फ़मा असबरा हुम अलन्नार उनका आग पर कितना सब्र है। यहाँ फ़मा मुब्तदा है, असबरा हुम खबर भी है और फ़ाइल भी है, अन्नारी मफ़ूल भी है, फ़ेल अपने फ़ाइल और मफ़ूल भी से मिलकर जुमला फ़ेलिया खबरिया बनाएगा। तो क्या हाल है आप सबके? अच्छा जी, अभी सबके माइक ऑफ है। चले जी, शुरू से निकाल लीजिए। कुछ भी समझ ना आई हो तो हैंड रेस कीजिए, उसको पहले उसकी वजाहत कर लेते हैं, फिर मैं कुछ पूछ लेती हूँ। जी, किसी का हैंड रेस नहीं हुआ। अच्छा जी, सबसे पहले देख लेते, ये बताइए क्या समझ आई? ये जो हैं अफाले मुकारबा, अफाले रजा, अफाले शुरू, अफाले मदह, अफाले दम और अफाले ताजुब, इन्हें हम अफाले आमला क्यों कहते हैं? जी आयशा मुनीर जी, आपका अनम्यूट कर दिया जी। बताइए कैसी हैं आप, ठीक हैं? जी अस्सलाम वालेकुम जी, अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। जी, इनको हम क्यों कहते हैं कि ये अफाले आमला हैं? अच्छा, इनको हम अफाले आमला इसलिए कहते हैं, जिस तरह फेल अपने बाद आने वाले इसम यानी फाइल को रफा और मफूल को नसब देता है, इसी तरह ये अफाल भी अपने बाद आने वाले इसम को रफा और खबर को नसब देते हैं, इसी वजह से इन्हें अफाले आमला कहा जाता है। बिल्कुल सही, जिस तरह हमने अन के बारे में आज देखा, मसरिया है ना, तो वो अपने बाद जो कलिमा आता है उसको नसब करता है। बिल्कुल सही, माशाल्लाह बारकल्लाहु फीक। अच्छा जी, कुछ भी समझ ना आई हो तो पूछ लीजिए। जी अच्छा, नहीं, अफाले अल्हम्दुलिल्लाह। मुकारबा, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, अफाले मुकारबा हमने बात की कि तीन होते हैं, ठीक है, कादा कराबा अहुशा का, ठीक है। ये मैंने कहा ये गैर मुतसरफा होते हैं, इसका क्या मानी है? यानी कि इसकी गर्दान नहीं होती, 14 सीगे जो गर्दान के वो नहीं होते, ना सगीरे होती हैं ना उनकी गर्दाने होती हैं। बिल्कुल ठीक है। अच्छा, ये क्या हमने कहा ना रुफे आमला में से हैं, तो ये क्या अमल करते हैं अपने बाद आने वाले जुमले में, क्या तब्दीलियां करते हैं, किसको क्या इनके करते हैं? बाद, जी, इनके बाद जो इसम हालत रफा में होता है वैसे तो वो मुब्तदा होता है, लेकिन ये फिर इसको अपनी इसम बना देते हैं, हालत रफा में रखते हैं, और जो खबर होती है वो उसको अपना खबर बना देते हैं और उसको मंसूब कर देते हैं।
बिल्कुल सही, ठीक है। जैसे इंदी किताबुन, इसकी वजाहत कीजिए, यहाँ इंदी क्या है, किताबुन क्या है। वैसे तो हमने कहा कि जी मुब्तदा जो है वो शुरू में आता है ना, खबर बाद में जी आती जी है, लेकिन यहाँ पे उल्ट हो गया, कैसे? इस वजह से उल्टा हुआ है कि जो हमारा मुब्तदा है वो जनरल रूल यही होता है कि वो मारफा होता है और हालत रफा में होता है, लेकिन यहाँ पे क्या हुआ है, मुब्तदा किताबुन रफा में तो है लेकिन ये नकीरा हो गया है, तो नकीरा आने की सूरत में हम खबर को मुकदम कर देते हैं और मुब्तदा को मुअख्खर कर देते हैं, और दूसरी वजह ये भी है कि जो खबर बिल्कुल, है वो जार में चली है। जजाक लो खैन कसीरा आयशा जी, बहुत अच्छा आपने जवाब दिए। नेक्स्ट है खुर्शीद बेगम जी। खुर्शीद बेगम जी, जी अस्सलाम वालेकुम, तले बरकातु, आवाज आ रही है? आजकल नेट के भी थोड़े इश्यूज है जी ना। मैम, अल्हम्दुलिल्लाह, वाह अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा ये है फिदारी रजुलुन, फिदारी रजुलुन, जी मैम, इसकी थोड़ी सी वजाहत करेंगी, इसमें मुब्तदा कौन सा है, खबर कौन सी है, और हमने ये भी कहा कि मुब्तदा हमेशा इससे मारफा होता है, ठीक है ना? तो यहाँ पे जी बताइए मुब्तदा क्या है, फिदारी रजुलुन, मैम यहाँ इसमें पे जी मुक्ता अदारी रजुल क्या है? मैम, जी अदारी मुब्तदा है या अदारी, असूलन तो अल से शुरू हो रहा है, इसको जी मुब्तदा होना चाहिए, लेकिन अगर ये मुब्तदा नहीं है तो किस वजह से नहीं है? फी की वजह से, फिदारी रजुलुन जी, अब बताइए ये अदारी मुब्तदा क्यों नहीं है, मैम क्योंकि उल्ट हो गया हरफ ना? जर के साथ है इसलिए मैम। बिल्कुल सही, शाबाश, क्योंकि ये मजरूर है ना फी की वजह से, और इस वजह से ये अदारी मजरूर है, इसलिए ये मुब्तदा नहीं है बल्कि खबर है, ठीक है? इसी तरह खबर अक्सर नकिरा होती है, लेकिन कभी कभार खबर जो है वो मार्फा भी हो सकती है, जैसे यहाँ पे अदार ये खबर है और मार्फा है, ठीक है? असूलन, असूल तो यही होता है जो भी हमने बात की कि मुब्तदा जो है वो हमेशा मार्फा होगा, ज्यादातर हमेशा बल्कि कह सकते हैं, लेकिन कभी कभार ऐसा भी हो जाएगा जैसे इस मिसाल में है। बिल्कुल ठीक है, जज़ाकल्लाह खैरन कसीरा, बारकल्लाहु फीक जी जी। नेक्स्ट फौजिया जी, फौजिया जी आपका ठहरे म्यूट हो गया। किश्वर जी या यहाँ पे कौन है, ज़ायदा जी इनका अनम्यूट कीजिए, हो नहीं रहा, हो गया अल्हम्दुलिल्लाह जी। फौजिया जी कैसी हैं आप, खैरियत से हैं, आवाज आ रही है? अच्छा अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत आसान पूछ रही हूँ, ये तो आप लोग पढ़ चुके हैं ना। ये बताइए अलबैतु कबीरुन, यहाँ मुब्तदा क्या है और खबर क्या है? अलबैतु मुब्तदा है और खबीर खबर है। बिल्कुल सही, माशाल्लाह, क्यों अलबैत, कैसे पता चला आपको अलबैतु खबर अलबैत मुब्तदा है? मारफा है और कबीर नकरा है। बिल्कुल सही, ये भी बात है, सही कहा आपने, वो मारफा है, और नॉर्मली यही होता है कि मुब्तदा जो है वो उससे आगाज हो रहा होता है, जी उससे जी स्टार्ट हो रहा होता है, तो स्टार्ट अलबैतु से हो गया, और ये मारफा भी है, और नकिरा होती है खबर, तो वो बाद में भी आ रही है, दोनों चीजें यहाँ पे पूरी हो गई। जी ठीक है, जज़ाकल्लाह खैरन कसीरा, बारकल्लाहु फीक जी जी। शुमाइला जी अस्सलाम वालेकुम, तले बरकातु, शुमाइला जी कैसी हैं आप, आवाज आ रही है? शुमाइला जी चलें जी, आई थिंक कोई नेट का इशू हो गया होगा। कलसुम जी, कलसुम जी आवाज नहीं आ रही। मुनजा जी अस्सलाम वालेकुम मैडम। अस्सलाम वालेकुम, तले बरकातु, आवाज आ रही है? मेरा ख्याल है नेट का थोड़ा जी इशू भी चल अभी रहा है। फिलहाल तो आ रहा। हाँ जी जी अल्हम्दुलिल्लाह, ठीक है, चले जी, आप इसकी वजाहत कर दीजिए, अल्लाह वाहिद उनकी। अल्लाह इसमें मुब्तदा है और मारफा है।
जी माशाल्लाह ठीक और साहब वाहिदुन उसकी खबर है, लग रहा है ये। बिल्कुल सही सही कहा आपने माशाल्लाह। और अर्रजुलु दईफुन ये भी बहुत आसान है जी जी, अरजुलू में अरजुलू मार्फा है और ये मुब्तदा है, जी और इसकी खबर है ज़ईफ़ुन, ये नकरा है और जी दईफुन ठीक कहा आपने बिल्कुल खबर है इसकी। सही, जी और नकिरा भी है बिल्कुल सही। जज़ाकअल्लाह खैर कसीरा। आप अनम्यूट ही रखिए, मैं आगे कुछ और भी पूछ लूंगी, फिर वो म्यूट अनम्यूट का थोड़ा प्रॉब्लम हो रहा है। जी अंजुम रशीद जी, अंजुम जी रशीद जी अस्सलाम वालेकुम, जी तले बरकात, आवाज आ रही है आपको? वाले वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह जी, आवाज आ रही अल्हम्दुलिल्लाह अच्छा है। ठीक है। आपको थोड़ा मुश्किल पूछूं आसान पूछूं, जैसे आप कहें। थोड़ा आसान थोड़ा मुश्किल चले पहले आसान पूछ लेती हूँ फिर मुश्किल भी पूछ लूँ, खैर दोनों ही आसान है। जी अल चलिए। वलदु जमील की वजाहत कर दीजिए, क्या मुब्तदा है क्या खबर है और क्यों है मुब्तदा क्यों है खबर। जी जी, जी जी अलवलदु यह है मुब्तेदा और ये मार्फा है, बिल्कुल और सही अल्हम्दुलिल्लाह जमीलुन खबर है और ये नकरा है। बिल्कुल ठीक माशाल्लाह बारकअल्लाह फीक। अच्छा ये जो हमने आज जी मिसाल देखी थी ना, ये कादुल जी बर्कु यख्तफु अबसारा हूं, तो जी यहाँ हमने कहा था कि यख्तफु जो है ना ये जी हुक्मी तौर पर ठीक है ना, जहनी जी तौर पर ये जो है ये मंसूब है, लेकिन यहाँ पे तो जी मंसूब नहीं है, क्यों हाँ, जी इसलिए क्यों यहाँ मंसूब नहीं। जी पर ये छुपा हुआ है इसमें, यख्तफु जी अबसारहुम, इसमें जो है ये मंसूब जो है वो छुपा हुआ है, और ये दोनों जो है मजारी की वजह से है, यख्तफु की वजह से। जी बिल्कुल ठीक, ये फेल है जी मुजारे है, आपने सही कहा ठीक है ना, जी जैसे यकादु तो फेल है मुकारबा जी है, फिर जी अलबरकु इसम है, इसम अलबर है मुब्तदा है, जाहिर है अल से जी शुरू हो रहा है, जी मुब्तदा भी है, इससे जुमले का और आगाज भी हो रहा है, और जो मुब्तदा जी होता है वो इसम तो होता ही होता है हाँ उस फेल का, ये जैसे ये जी कादु फेल है ना, फेल जी मुकारबा है, जी तो यख्तफु जो है ये फेले बोजारे भी है और हम कह जी रहे हैं मंसूब है, लेकिन बजाहिर मंसूब नजर नहीं आ रहा, उसकी वजह आपने क्या बताई कि ये क्योंकि मुरक्कब है मुरक्कब ठीक है ना, इसमें के इसका साथ फाइल भी में छुपा हुआ है, जी फाइल भी छुपा हुआ है ठीक है ना, जी तो फाइल हाँ फाइल जी छुपा हुआ है, जी तो इस वजह से जब दो मिल जाते हैं, दो कलिमात मिलकर मुरक्कब जी बनाते हैं, तो फिर हम दोनों के एराब शो नहीं कर सकते ठीक है, जी तो जी एराब दोनों के हम जाहिर नहीं कर सकते, दोनों के एराब लग नहीं सकते मुरक्कब के ऊपर, तो उस जी पर जो भी एराब आ रहे होंगे, और कई दफा उससे पहले कोई हरफे जर आ जाता है, तो वो जारी जी बात है, फिर वो खुद ही जो है जेर आ जाएगी ना, फिर तो अगर फर्ज करें यहाँ पहले अन होता, ये जी कादुल बरकु अन यख्तफु हाँ अबसारहुम, तो फिर जी यख्तफु नहीं होता, अन लगता तो फिर बनना था ये जी कादुल बरकु अन यख्तफा अबसारहुम, वहां पे सॉरी हाँ जबर मनसूब करता वो, ये तो जी अन की मिसाल दे दी गलती से मैंने, हाँ अगर जी फी होता तो होता तो ये फिर कादुल जी बरकु फी यख्तफी अबसारहुम हो जाता, जी हरफे जर की वजह से ये मकसूर हो जाता ठीक है, अन आ जी जाता तो ये नसब हो जाता ठीक है ना, फेले मुजारे जी मंसूब हो जाता, तो जी यही वजह जी है कि फेले जी मुजारे होगा तो मंसूब, लेकिन एराब हम पर हमारे सामने नसब के नहीं शो हो रहे होंगे बाज़ुकात जी बल्कि अक्सर, तो वो इस वजह से कि ये मुरक्कब है ठीक है ना, इसके अंदर की वजह इसका फाइल भी छुपा हुआ है और इसको हम समझेंगे मंसूबी, क्योंकि ये अक्सर हमें हम कंफ्यूज हो जाते हैं कि हमें कहा गया है कि इसने मंसूब कर दिया, इसने मरफू कर दिया, लेकिन ये अराब तो वैसे है ही नहीं, तो ये क्या मतलब ये क्यों ऐसे हो गया, हम हो जाते हैं ना थोड़े से अपसेट हो जाते हैं, तो चलें ये चीज क्लियर हो गई सही है अल्हम्दुलिल्लाह। इसी तरह अच्छा जी चले आपने तो बहुत ज्यादा जवाब दे दिए, जजाक जी अल्लाह खैर कसीरा बारक अल्लाह फीक, नेक्स्ट जी
आप अंजुम जी थी ना, अब नेक्स्ट जी यहाँ जी बद्रुन्निसा जी। बद्रुन्निसा जी कैसी हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि वरकातु। अच्छा, हमने एक मिसाल दी थी इदरिब दौराबा, हम क्या बताना चाह रहे थे? कौन सी बजाहिर मिसाल तो दी थी? इदरिब आपके ख्याल में मुरकब है जी या ये एक ही कलीमा है, और इदरिब जो दाराबा है भी। जी और इदरिब दराबा, जी ये इदरिब तो एक ही कलमा है और ये दराबा फिर इसमें दूसरा। जब भी हम कहेंगे ना इदरी, ये फेले अमर है, तो इसका मतलब है कोई हमारे सामने बैठा हुआ है, उसे हम कह रहे हैं मारो, ठीक है ना? जी जी तो बिल्कुल इट मीन्स के तुम मारो। इदरीब जब किसी को कहते हैं तो इसका मतलब होता है कि आप मारो, तो जी इसमें तुम की जमीर छुपी हुई है। इसी तरह जी बिल्कुल दौराबा, उसने मारा, उसने हुआ की जमीर छुपी हुई है, ठीक है? जी तो हमने यही बात की थी कि जब यानी जो इस तरह जो मुरक्कब होता है देखने में, तो वो आपने सही कहा ये एक ही कलीमा नजर आ रहा है, लेकिन ये जी एक नहीं है, इस पर हम मतलब ये जुमला है एक तरह से ना, तो इस पर इधर ही तो लफ्जी मारो एराब तो नहीं तुम लगा मारो, सकते। ये तुम मारो जुमला हाँ मुकम्मल है। हाँ ये दो लो दो दो लो दो का मतलब तुम दो लोग एक बंदा जुमला सामने बैठा है मारो, अब जिसको मारेगा वो भी तो मतलब दो लोग हो गए ना, तो इसमें मतलब फाइल की जमीर छुपी होती है, तो जी लिहाजा जुमले पर लफ्जी एराब नहीं होता ये, क्योंकि जुमला बन गया ना, दो लफ्ज मिल गया है, इसमें जी जमीरें भी छुप गई हैं, छुपी हुई जी जमीरें भी हैं, तो बिल्कुल इस वजह से ये जुमला बन गया, लफ्ज नहीं है एक तरह से, तो लफ्जी एराब इस पर नहीं आ सकता। सही लिहाजा जो भी इस पर जाहिरी एराब लगे होंगे ना, उसको जी हम अगर इससे पहले हरूफ मुकारबा में से कोई आ रहा है हर्फ, तो फिर हम कोई फेल आ रहा है, तो फिर इसको हम क्या कहेंगे कि ये हुक्मी और जहनी तौर पर मंसूब है, इसको हम मंसूब ही कहेंगे। इसके लिए चले एक मिसाल आपको देती हूँ, उसकी वजाहत कर दीजिए। औला तल्लाही इन किता लतुर दीन, वो कहेंगे उस वक्त, वो कहेंगे अल्लाह की कसम तूने तो मुझे हलाक ही कर दिया था। यहाँ पे मुक्तदा कौन सा है? औला तल्लाही इन किता लतुर दीन। काला हुआ होगा ना इसका, अल्लाह हाँ, कौला तल्ला ही अल्लाह, हाँ बिल्कुल सही, अल्लाह जो की अल्लाह ही जो है ये मुब्तदा है, इससे कसम। फिक्रे ये जाहिर अल से शुरू भी हो रहा है ना, अल्लाह ता तो जी कसम के लिए है ना, कसम और के लिए बनता है। लेकिन मजरूर होने की वजह से ये मरफू नहीं है, हमने पेश नहीं लगाई, इसको जी मरफू नहीं क्योंकि किया, वो क्योंकि ता भी तो उसमें रुफे जर में आता है ना। शाबाश बिल्कुल सही माशाल्लाह बारकल्लाह फीक, उसकी वजह से ये जो है ये मजरूर हो गया, ठीक है? और कादा का मोनस है किता, ठीक है? और यहाँ पे खबर क्या है? लतुर काला दीन, क्योंकि तल्ला आपको नजर नहीं आ रहा ना, इसलिए मैं बोल रही हूँ लतुर ही दीन खबर है। क्यों इसको क्यों हमने मजरूर कर दिया? जी मैंने कहा था इसको। लतुर दीन ही है जी, हाँ जी नहीं तो ये यहाँ पे मजरूर है कि मंसूर है? यहाँ मजरूर है, लतुर दीन ही है, लतुर दीन ही है, नून के नीचे जेर है, वो क्यों है सोचिए थोड़ा सा, इसी के अंदर छुपा हुआ है कोई चीज, आपको नजर आ जाएगी शुरू में, ला लतुर दीन। चले आप नहीं बताइए। नजर आ गई? लतुर नजर दीन, नहीं ला हाँ ला है, लगा ला है सही ना, ला भी हाँ हरफे ला जर है ना, ठीक जी है, अच्छा लतुर ठीक दीन, तो इसलिए ये भी जी मजरूर हो गया, हमने नीचे जेर लगा दी, उसूलन जी तो इसको मरफू होना चाहिए था, लेकिन ये मंसूब, हाँ मंसूब होना चाहिए था, तो हम इसको समझेंगे हुक्मी और जहनी तौर पर हम इसको मजरूर नहीं समझेंगे। और अच्छा, नफी के लिए और क्या क्या चीजें आती हैं? ला हाँ, मा लम, ठीक है, ला जैसे आपने ला कहा, माँ कहा, माँ कादा हो गया, माँ कादू हो गया, कुरान में मिलेगा आपको, लम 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 यकद, जी लम यकद भी तो आता है ना, ला यकादू भी आता है, ये सब है। चले जजाक अल्लाह खैर कसीरा बारक अल्लाह फीक, बस सबा जी रह गई हैं लास्ट, जिनका हैंड रेज है, बदरुन्निसा जी, जजाक अल्लाह खैर कसीरा, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व वाह बरकातुहू, सबा कमाल जी।
जी सबा कमाल जी, आवाज आ रही है? अस्सलाम वालेकुम जी रहमतुल्लाहि वालेकुम वरकातुहू। जी सलाम। अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा जी, आपको मिसाल एक और दे रहे हैं, औशा का। ठीक है, हरफे जी मुकारबा है औशा का। औशा का जैदुन अन यखरुजा है, और अगर हम अन निकाल दें तो औशा का जैदुन जैदुन यखरुजु था। तो जी यहाँ थोड़ी सी वजाहत करेंगी? वैसे आपको नजर तो नहीं आ रहा, हो सकता है जकिया जी ने स्लाइड चला लगाई हो। ठहरे मैं देखती हूँ। अच्छा चले, नहीं लगी। चले छोड़, मैं और आसान कर देती हूँ। देखिए यहाँ पे ये बात हुई थी कि औशा का तो आपको पता ही है कि जी फेले जी मुकारबा में से है। जैदुन जी क्या है? मैं बोलूंगी, आप सिर्फ बता दीजिए जैदुन क्या है। जैतून खबर है खबर है या इसम है? दोनों में से एक बताइए। इसम है, यानी इसम है। मुब्तदा है, मुब्तदा, इसम को मुब्तदा भी कहते हैं। मुब्तदा जी है या खबर है जैदुन? औशा का जैदुन आपने बोला ना, हाँ, जैदुन खबर है या मुब्तदा है? जैदुन मुब्तदा है। जी बिल्कुल सही, क्योंकि शुरू हो रहा है इससे। जी सेंटेंस शुरू हो रहा है, बिल्कुल सही कहा, जी और जी बिल्कुल सही। अन क्या है? औशा का जैदुन अन यखरुजा, अन क्या है? मस्तर है। मजदर है जी, मस्तर, मस्तर है। अनमजदरिया मस्तर जी क्या जी करता है? जब मस्तर आता है तो अपने बाद वाले, जो भी उसके बाद कलीमा आ रहा होता है, उसके साथ क्या करता है? ये फेल जो भी आ रहा होता है उसकी हरकात उसको पर क्या असर करता है? उसको मंसूब बना देता है। बिल्कुल सही। तो अन ने क्या किया? अन्य यखरुजा बना दिया, यखरुजू को। ठीक जी है हाँ ना? यकृत जी जी असल जी में ये था औशा का जैदुन, अजैदुन यखरुजू। ठीक है, यकृत जी। इससे ये होगा, जब भी आप खुद अगर कोई अरबी लिखे पढ़ रहे होंगे चले, तो आपको जी समझ आ जाएगी कि यहाँ पे यहाँ पेश क्यों आ गया, जी अन जी है जी तो लास्ट में यखरुजा क्यों आ गया, और जी अन नहीं है तो यखरुजू क्यों आ गया। ठीक है ना? ये जी जी चीजें आपको क्लियर हो जाएंगी इंशाल्लाह, कि औशा का है तो जाहिर है जी उसने उसको हरकत में तब्दीली की। तो ये चीज जी माशाल्लाह आप लोगों को बहुत अच्छी क्लियर हो गई है। इसी तरह जी एक और मिसाल भी थी, कादा जी जैदुन यक्तुबु। अगर अन लगाएंगे तो ये क्या बन जाएगा? कादा जैदुन यक्तुबु क्या बनेगा? यक्तुबा शाबाश, बारकल्लाह फीक। मेरा ख्याल है जितने हैंड रेस थे सबसे पूछ लिया है। एक दफा देख लेती हूँ कोई रह तो नहीं गया। जी अच्छा, शम्मा हसन जी रह गई हैं। ठीक है जी, अस्सलाम वालेकुम तले बरकातु। शम्मा जी जी क्या हाल है, कैसी मैम। हैं? वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह आप कैसी हैं मैम? जी अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का बड़ा ही करम है, शुक्र है माशाल्लाह जी माशाल्लाह मैम। अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, यहाँ हमने बात की थी कि जी मैम अगर ये होगा जी कादा जैदुन अन यक्तुबा, मैम कादा जैदुन अन यक्तुबा, अगर जी हम मैम जैदुन की जगह मोनस लगा दें तो फिर यक्तुबा को में क्या तब्दीली करेंगे? कादा वो आयशा तू तक्तुबा अन जी। तक्तुबा हो बिल्कुल जाएगा सही, मैम। बिल्कुल सही, माशाल्लाह बारकल्लाह फीक। सही, बिल्कुल सही जवाब दिया आपने, अल्हम्दुलिल्लाह। और अगर मैम वमा कादू, कादू जी प्लूरल है ना, इसकी जमा है, तो फिर क्या हो जाएगा? जी यफाला, आप इसको यफालू को क्या कर देंगे? यक्तुबून यफालूना, वो आपको नजर नहीं आ रहा ना, इसलिए तो वमा कादू यफालून, ये यफालून जमा, ये भी जमा हो जाएगा, इसका जो जी मजारे है ना, जो खबर है, ठीक है, वो भी जमा हो जाएगी अल्हम्दुलिल्लाह। मैम अच्छा, और पूछूं आपसे? जी पूछिए मैम। ठीक है। अफाले रजा, जिसमें उम्मीद जी होती है, आशा, ठीक है। मैम हमने मिसाल देखी थी, आशा रब्बुकुम अय्यरहमकुम, जी आशा मैम रब्बुकुम अय्यरहमकुम। थोड़ी सी वजाहत कुछ भी कर दीजिए, जी जहां मैम पे रब्बू जी क्या मैम है यहाँ पे उसको बताइए। जी मैम यहाँ पे आसा ये फेले रजा है और जी रब्बुकुम ये मुजाफी इलैही इसमें है जी और अन मजदरिया है मैम अच्छा और यरहमकुम ये फेले मजारे मनसूब फॉर्म में है मैम।
बिल्कुल सही, जजाक अल्लाह खैर कसीरा। और उम्मीद है कि तुम्हारा रब तुम पर रहम फरमाएगा। तो रबू जो के मुजाफ है और बरफू है, और कुम यहाँ पे मुजाफ लगी और जमीर है, बिल्कुल सही आपने बताया। और ये किसका इसम है, रबू कुम किसका इसम है या किसका रब्बू का ये असा असा का है मैम, फेल का इसम फेल भी असा है और जी मुब्तदा भी हम इसको कह सकते हैं। और यरहमकुम, यरहमा ये क्या होगा, यरहमा, फेले मजारे हैं मैम। बिल्कुल सही, फेले मुजारे है, ठीक है, शाबाश। यहाँ पे यरहमा फेले मुजारे है। और इसमें कौन सी जमीर छुपी हुई है? ये यहाँ पे हुआ की जमीर छुपी हुई है मैम, जो बिल्कुल फाइल है बिल्कुल, वो। शाबाश, वो इसका फाइल, यानी जो हुआ की जमीर है वो इसका फाइल है, ठीक है ना। जी और कुम, कुम को हमने कहा जमीर मफूले बी, इसकी वजाहत करेंगी, ये जमीर मफूले बी का क्या मतलब है? मैम, चूंकि ये फेल के साथ डायरेक्ट ये कनेक्टेड है मैम, इसलिए ये मफूल भी ही ठीक हो है, गया। शाबाश, बिल्कुल, वो छुपी हुई है और ये जाहिर हुई भी है, ठीक है। और दो इसमें, एक वहां पे भी है जमीर और एक ये भी, दो जमीरें आ गई ना, एक हुआ की जमीर है और एक कुम की जमीर है, ठीक है। तो ये मफूल है और वो फाइल है, ठीक है ना, वो फाइल है ना, हुआ फाइल है, तो ये मफूल हो गई, दो जमीरें जो हो गई। जी वो रहम करेगा तुम पर, तो वो रहम करेगा, वो क्या है, फाइल है ना, तुम पर, तो मैम, तुम जो, कुम जो हो, तुम मींस कुम, कुम मफूल हो गया, ठीक है, जी अल्हम्दुलिल्लाह, माशाल्लाह, बिल्कुल सही आपने बताया। अच्छा जी, इसके शुक्रिया बाद जज़ाकअल्लाह खैरन कसीरा शमा मैम, जी, अल्लाह ताला आपके शुक्रिया इल्म में मैम, इजाफा करे, आमीन, अल्लाहुम्मा आमीन। निगत, निगत शाहीन जी, निकट शाहीन जी, जी निका जी, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू, कैसी जी हैं आप, आवाज आ रही है? मैम, अलहमदुल्ला जी मैम, आप कैसी हैं मैम? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। आपसे आसान पूछूं या मुश्किल थोड़ा जी सा? जी मैम, नहीं कोशिश करूंगी, थोड़ा तो कंफ्यूजन हो रही है बट मैं कोशिश करूंगी, आप पूछें। नहीं बिल्कुल, आपसे बहुत आसान पूछती हूँ। अच्छा जी, यहाँ पर आ जाइए, ये है अफाले मदह क्या होते हैं और अफाले जम क्या होते हैं? मैम, अफाले मदह जो है वो तारीफ करने के लिए होते हैं, और अफाले जम जो है वो बुराई बताने के लिए होते हैं बिल्कुल यूज। सही, शाबाश। जैसे है नियमल मौला व नियमन नसीर, यहाँ पे नियमा जी क्या है जी? नीमा, यहाँ पे मैम अफाले मदह है, दो है अफाले मदह, उनमें से एक ये है नीमा, ठीक है। और अल अल मौला क्या है? वो उसका इसम होगा मैम, ये मुब्तदा। बिल्कुल सही, शाबाश, बिल्कुल सही। और इसको हमने एक टर्म भी बोली थी, वो आप वीडियो देख लीजिएगा, अपलोड हो जाएगी। इसको जी हम मैम, अल मौला को हम कहेंगे, क्योंकि इसकी मौला की तारीफ हो रही है ना, कितना जी अच्छा मैम, मौला है, कितना अच्छा मददगार है, तो इसलिए मखसूस मौला, क्योंकि शाबाश मखसूस बिन मदा आपने बताया था ना। बिल्कुल सही, अल्हम्दुलिल्लाह, आप लोग को तो एक दफा में ही याद हो गया, अल्हम्दुलिल्लाह, जजाकअल्लाह खैरन अल्हम्दुलिल्लाह, कसीरा। और अगली मिसाल में बताइए, हब्बाजा जैदून, या जैदून क्या है? यहाँ पर जैदुन भाई मखसूस बिन मदा है उसका बिल्कुल इसम है। सही, अल्हम्दुलिल्लाह, सही है। और हब्बाजा थोड़ा मुश्किल था, हब्बाजा में क्या क्या छुपा हुआ है जी? हब्बज़ा हब्बा भी वही तो फाले मदा है मैम, और इसमें छुपा हुआ यहाँ पे हु की जमीर होगी मैम, हु की जमीर। हाँ, यहाँ पे जा जो है ना, वो इसम जी इशारा मैम, है और ठीक है फेल का फाइल है, ठीक है। तो ये ठीक है, आप इंशाल्लाह, वीडियो देखेंगी तो और अच्छी वजाहत हो जाएगी, ठीक है। उसके बाद फाले जम भी आपको माशाल्लाह, फिर आप फाले जम भी बता दीजिए। जैसे यहाँ पे था बिस रजुलु अमरुन जी, जी जी बेसा क्या है, और तीसरा वो फाले अर्रजुलू, जम होगा मैम, दो बिल्कुल थे, सही जी और जी रजुलू जो है वो उसका अमरुन जो था वो मखसूस से बिजम था मैम, और रजुलू बिल्कुल उसका इस्म सही, होगा, ये बेसर का फाइल है, इसम फाइल होगा। अर्रजुलू फेल का फाइल है, ठीक है। रबिसा फेल है ना, क्योंकि जी ये मैम, सारे फाले ये जो फाल है, ये सारे, चाहे फाले मुकारबा है, जी फाले जी जम, सब के सब फेल है ना, तो बिस फेल है, ठीक है। रजुलू उसका और फाइल है मैम।
हाँ फेल है, फेलिज्म जैसे आपने मुझे अभी शुरू में बताया ना, तो जी अरजुलु इस बेसा का फाइल है, ठीक है। जी और बाकी आपने सही, बिल्कुल सही बताया कि अमरुन जो है वो मखसूस बिज़म है, क्योंकि इसकी जी बुराई की जा रही है, बुराई के लिए मखसूस है। और सा रजुलु जईदुन, सा क्या है रजुलु, रजुलु क्या है, जईदुन क्या है। मैम, यहाँ पे वही सा जो है वो फालिज़म हुआ, रजुलू उसका फायल हुआ, और जैदुन मखसूस से बेज़म हुआ। बिल्कुल सही, माशाल्लाह बारकल्लाह फीक, अल्लाह ताला आप सब के इल में, जानो माल में, वक्त में बहुत सारी बरकत डाल दे, आपका आमीन। यह क्लास अटेंड करना कबूल फरमा ले, और अल्लाह सुबहाना ताला आपको आगे दीन फैलाने वालों में शामिल फरमा ले। आमीन, आमीन अल्लाहुम्मा आमीन। आमीन। अपना ख्याल रखिएगा। सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहमदिका, नशहदु ला इलाहा इल्ला अंता नस्तग़फिरुका व नतूबु इलैक। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।